गाड़ी आई अल्टो। इसको चेक करते हैं क्या दिक्कत है उसमें। सर से पूछते हैं क्या दिक्कत है। कुछ आवाज आ रही है क्या है हाँ कैसे हाँ है। आवाज आ रही है। हाँ हाँ कैसी आवाज स्टार्ट करें। आवाज भाई साहब इसका गेयर ऑयल खोले देख रहे हो गेयर ऑयल। गेयर ऑयल है ही नहीं। गेयर ऑयल कितना है 100 ग्राम होगा मुश्किल से। 100 ग्राम निकला इसमें गेयर ऑयल। खच खच की जो आवाज आ रही थी गेयर ऑयल से है। अबे नया डाल रहे हैं गेयर ऑयल बॉस का। आवाज बंद हो गई। हाँ आवाज बंद हो हाँ गई। बढ़िया है खुश हो। क्या नहीं रहेंगे। सर की गाड़ी सही कर दी है। गेयर ऑयल नहीं था गियर बक्से में गेयर ऑयल डाल दिए आवाज बंद हो गई है। वायरिंग पहियों वाली वायरिंग भी खराब है लेकिन कह रहे हैं टाइम नहीं है टाइम बाद में करवाएंगे। ठीक है। ठीक। और सर ठीक है।